आज आपके सामने प्रस्तुत है महाराणा प्रताप वीर गाथा। जो दो राण प्रताप सी जोया मिले न जोड़, सेल सुधारी वाह करा काट्या कटक करोड़। महायोद्धा थे महाराणा प्रताप, ढूंढने पर भी नहीं मिलेगा उसके समान कोई योद्धा। भाला और दुधारी तलवार उन्हीं के हाथों में शोभायमान थे। उनसे उन्होंने करोड़ों कंटकों यानी आक्रांताओं को काट डाला था। धन दुधारी सैल वो रखी मान मरजाद, आडावड़ धाकल करी नर नाहर आजाद। धन्य है वह दुधारी तलवार और भाला जिन्होंने मान मर्यादा की रक्षा की और आजादी की हुंकार उस नर नाहर महाराणा प्रताप ने अरावली पर्वत से की। धन्य हो महाराणा प्रताप। वे तो नह प्रताप तो मिट जाती हिंदुवाज, लुट जाती लजवंतिया कूट करन तो काज। यदि महाराणा प्रताप का जन्म नहीं होता तो हिंदुत्व मिट जाता और लज्जाशील लजवंती नारियों का लाज लुट जाती। फिर इस भारती का सम्मान कौन करता। आडावल रोवे अजय लख चेटक पगराण, कद जल में कद खेलवे पुण करे घमसान। महाराणा प्रताप और उसके घोड़े चेत के पद चिन्हों को देखकर अरावली पर्वत अभी तक रो रहा है। वह सोच रहा है कि महाराणा प्रताप सा वीर कब जन्मेगा, खेलेगा और अनीति के विरुद्ध घमासान कौन करेगा। जे झुक जाते और आण तो पत जाती पियाड़, दागल वे तो दूध अर लगती मायड़ गाड़। यदि महाराणा प्रताप मुगलिया सल्तनत के आगे झुक जाते और उसकी अधीनता स्वीकार कर लेते तो स्वाभिमान और स्वतंत्रता की प्रतिष्ठा कलंकित होकर पतातलोक पहुंच जाती। यदि ऐसा होता तो माँ का पवित्र दूध में भी दाग लग जाता और ये सब माँ को गाली के समान लगता। जण्या राण सा पूत कुण कुण दीधी दुधार, दरा दराणी भर दियो रजमो धारू धार। महाराणा प्रताप श्री के सूर पुत्र को किसने जन्म दिया और उसके हाथ में किसने थमाई प्रखर धार वाली दुधारी तलवार। यह धरती स्वयं प्रज्वला ज्वाला है और शक्ति रूपी यहाँ नारियां हैं जिन्होंने अपने उज्जवल दूध की धारा से ऐसे सूरवीरों में मरणोत्साह भर दिया। धन्य है ऐसी माताएं। दिन शिव दिनावरी परख लियो महाराण, भिल्लू भाम बरोस कर सुवृशो सरबस राण। भगवान शिव रूपी ओकलिंग नाथ ने परीक्षा कर महाराणा प्रताप को दीवानीगिरी सौंप दी। उन्हें इस मातृभूमि का संरक्षक बना दिया। भील राणा पुंजा और दानवीर भमासा ने विकट समय में महाराणा प्रताप को अपना सर्वस्व सौंप दिया। पूंछ मरोड़ी मान खे रखवाड़ा रे पान, रजवत रजमो राखियो इन पातल महाराण। मानवता ने मूछ मरोड़ी अर्थात गर्व किया अपने रखवाले महाराणा प्रताप के बलबूते पर, क्योंकि इन्हीं महाराणा प्रताप ने राजपूती और रजमे को कायम रखा। हल्दी घाटी चेट के चावी की धी चाल, मुल्क तुम्हारा खींच ली दांता दुश्मन खाल। हल्दी घाटी के समर में चेतक ने अपनी अनोखी चाल प्रकट की। तीव्र गति से चलकर उसने अपने खुरों और दांतों से शत्रुओं को बड़े उत्साह से मार डाला। यही नहीं, उसने अपने दांतों से शत्रुओं की खाल तक खींच डाली। धन्य है चेतक उसका कुशल सवार। स्वागत कर्ण अपछरा अभी सुरग द्वार, सुख बैकुंठा भोग सी चेतक रा असवार। हे चेतक के स्वार महाराणा प्रताप, आपके स्वागत के लिए स्वर्ग के द्वार पर अप्सराएं खड़ी हैं। आपको स्वर्ग से सभी सुख उपलब्ध होंगे क्योंकि आपने अपनी मातृभूमि के लिए बलिदान दिया है, अनेक कष्ट सहे हैं। पेल किरण पर भातरी नृत्य घन मनवार, पाछो इन धर आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के असवार महाराणा प्रताप, प्रभात की प्रथम किरण तुम्हें बहुत ही मनोहार के साथ निमंत्रित कर रही है। वह आपसे बारंबार आग्रह कर रही है कि तुम इस धरा पर फिर से जन्म लो,
ताकि बलिदान की परंपरा कायम रह सके। नभ में बादल दौड़ता झरझर झरे फुआर, 500 इन धर आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के स्वार महाराणा प्रताप, आकाश में दौड़ते मेघों के नयन झरझर झर रहे हैं तुम्हारे त्यागमयी जीवन को स्मरण कर करके, और वे दौड़ दौड़ कर तुम्हें निमंत्रण दे रहे हैं। इस धरती पर पुनर्जन्म लेने हेतु तुम्हारे आने से ही त्याग और बलिदान की परंपरा कायम रह सकेगी। पाल परमादा राम सी सैल अनु वार, 500 इन धर आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के ईश्वर महाराणा प्रताप, भगवानन राम श्री की मर्यादा के पालक रहे हो तुम। मातृभूमि की रक्षा के लिए तुमने अपने भाले से शत्रुओं पर अचूक वार किए हैं। आज फिर तुम्हें उन अचूक वारों की आवश्यकता है, अतः इस पावन धरती पर पुनः आइए। शीस कदे झुकियो अठे सही विपद अपार, 500 पातल आवजे चेतक रा अश्वार। हे चेतक के स्वार महाराणा प्रताप, कब कहां और किसके समक्ष तुम्हारा सिर झुका है। तुम तो अनमी हो, अतः तुम्हारा शीश सदैव गर्व से ऊंचा हो रहा है। मातृभूमि के कष्ट सहना के लिए तुम एक बार फिर से इस धन्य दिना पर जन्म लो। तरवर अंबर चूमता नम नम करे जुहार, 500 पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के स्वार महाराणा प्रताप, ये गगनचुंबी वृक्ष तुम्हें झुक झुक कर नमन कर रहे हैं और मनुहार मिश्रित आग्रह से कह रहे हैं कि पुनः इस धरती पर आइए। हे प्रताप, इस धरती पर दोबारा जन्म लो। ऊंचा डूंगर घाटियां झाला दे अपार, इन धर 500 आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के स्वार महाराणा प्रताप, ये ऊंचे पर्वत और घाटियां दूर दूर तक देख देख कर तुम्हें बुलाने का संकेत कर रहे हैं। महाराणा प्रताप, पुनः आओ, इसी पावन धरती पर जन्म लेकर आओ। अरज करे आडावड़ो भंवर तणी गुंजार, 500 इन धर आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, भंवरों की गुंजार के बहाने अरावली श्रृंखला के ये पर्वत आपसे निवेदन कर रहे हैं कि हे चेतक के सवार, इस पावन धरती पर फिर से जन्म लो। मैं हो जाऊंगा धन्य पुनः आजादी के दीवानों के संपर्क में आकर, अतः हे महाराणा प्रताप फिर से आओ। तुरकारा लश्कर हने पात साहे लाचार, 500 इन धर आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के स्वार महाराणा प्रताप, दिल्ली पति बादशाह अकबर लाचार है, क्योंकि वह अपने फौजी लश्कर को गाजर मूली की तरह कटता हुआ बेबस देख रहा है। ऐसे महावीर योद्धा पुत्र चेतक के सवार को आग्रह भरा निमंत्रण है कि वह पुनः इस धरती पर जन्म ले। बह लोलो नथ नाथियो सैल आरंभ पार, इन धर 500 आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के स्वार महाराणा प्रताप, तुम्हें एक ऐसे महावीर योद्धा हुए हो जिसने दवेर के युद्ध क्षेत्र में बहलोल खां जैसे प्रबल शत्रु की नाक में नकेल डाल दी। आपने भाले को उसकी छाती चीरते हुए आर पार निकाल दिया। ऐसे महान वीर योद्धा के पुनः इस पावन धरती पर जन्म लेने की कामना है। पद रज खोजे राणारी पवन पंथ बुहार, 500 पोतल आवजे चेतक रा अश्वार। हे चेतक के स्वार महाराणा प्रताप, तुम्हारे पवित्र चरणों की चरण रज को ये पवन लहर खोज रहा है। तुम्हारे पुनः आगमन की प्रतीक्षा में यह बारंबार पथ को बुहार रहा है। अब तक गूंजे कान में पातल री हुंकार, 500 पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, हल्दी घाटी के रण क्षेत्र में तुम्हारी हुंकार और चेतक घोड़े के टापों की ध्वनि अब तक कानों में गूंज रही है। हम इसी ध्वनि को बार बार सुनना चाहते हैं और तुम्हारा युद्ध कौशल देखना चाहते हैं। अतः तुम इस पावन वीर भूमि पर पुनः आओ। पग पग भमियो डूंगरा कर थामी दुधार, 500 पातल आवजे चेतक रा अश्वार।
हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, शत्रु संहारक केवल तुम ही थे जो हाथ में दुधारी तलवार थामे हुए महलों की बजाय बीहड़ और पर्वतीय क्षेत्रों में भटकते रहे। हे महाराणा प्रताप, चेतक के सवार इस धरा पर पुनः आओ। हल्दी घाटी गूंजती ओक लिंगरी जेकार, बेरी छाती चीर गयो चेतक रा अश्वार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, हल्दी घाटी के मैदान में तुमने एक लिंगनाथ का जयकारा गुंजाया था जो बेरियों की छाती को चीरता हुआ आकाश में गुंजित हुआ। हे चेतक के सवार, एक बार फिर इस धरा पर आइए। रामा थारो लाडलो भारत मागड़ हार, 500 पातड़ आवजे चेतक रा अश्वार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, तुम भगवान के लाडले और भारत माता के गले के हार हो। हे वीर योद्धा, तभी तो तुमसे ये वीर भूमि पुनः जन्म लेने की अपेक्षा रखती है। हे चेतक के सवार, इस पावन धरती पर फिर से जन्म लेकर आओ। पूंजो राणो हाकिम खां, चढ़ा वारू वार, रंगता रंग दी भूम का चेतक रा सवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, तुम्हारे स्वाभिमान और स्वतंत्रता प्रेम को देखकर राणा पूंजा और हाकिम खां सूरी जैसे योद्धा भी युद्धोन्मत्त हो गए। तुम्हारे ये सहायक कंधे से कंधा मिलाकर युद्ध मैदान में दुश्मनों की वाहर चढ़ गए थे और पूरी रणभूमि को रक्त रंजित कर दिया था। अकबर मन पछतावियो देख रगतरी धार, मान समर छंड भाजियो चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, युद्ध भूमि में अपने ही योद्धाओं के रक्त की धार से रंगी भूमि को देखकर अकबर को मन में बड़ा पश्चाताप हुआ और मान सिंह भी तुम जैसे चेतक के सवार को देखकर समर छोड़कर जान बचाकर निकल गया। वह कैसे बच गया, इसका आश्चर्य है। ऐरावत इंद्रलोक में देखा चेतक वार, पग दोनों गज शीस पर समर थर हर चिंगाड़। ऐरावत हाथी ने जब इंद्रलोक से चेतक के सवार को देखा तो आश्चर्यचकित रह गया कि ये घोड़ा हाथी के सिर पर अपने पैरों से कैसे वार कर रहा है और उसके पद प्रहार से डरा हुआ हाथी दर्द से कांपता हुआ चिंगाड़ रहा है। अरडायो गजराज रण, चेतक पगरी वार, थर हर कांप्यो बादशाह चेतक रा असवार। हे महाराणा प्रताप, तुम्हारे चेतक घोड़े के पैरों के वार से युद्ध भूमि में बादशाह का हाथी दर्द के मारे चिंगाड़ने लगा। ये देखकर बादशाह भी थरहर कांपने लगा। हे चेतक के सवार, तुम्हारे घोड़े को लखदाद। मद माते गजराज सिर, चेतक रोप्या पग, अकबर शासन डोल गो इचरज सारो जग। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, जब मदोन्मत्त और मदमस्त हाथी के सिर पर चेतक ने अपने पैर जमाए तो सभी को बड़ा आश्चर्य हुआ। बादशाह अकबर के हाथी पर पैर रखना अकबर के संपूर्ण शासन के डोलने के समान ही था। ये देखकर सारे जगत को आश्चर्य हुआ। इंद्र ऐरावत कंपे, सुन गजरी चिंगाड़, शीस भार किंकर सहे ओ चेतक अवतार। महाराणा प्रताप के चेतक घोड़े की टापों के एक हाथी पर प्रहार देखकर ऐरावत ही नहीं, उसका स्वामी इंद्र भी कांप उठा। भला उस महाशक्ति के अवतार चेतक की टापों के प्रहार को एक हाथी अपने सिर पर कैसे सह सकता है। पागा कुके कोयली, कंठा राग मल्हार, 500 पातड़ आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, बाग बगीचों में कोयल अपने मधुर कंठों से मल्हार राग में तुम्हारे आगमन की मनुहार कर रही है। उसकी मनुहार पर ध्यान दो और हे चेतक के सवार, तुम पुनः इस धरा पर आइए। वन में नाचे मोरिया, मुहक पंख पसार, 500 पातड़ आवजे चेतक रा सवार। वन खंड के मयूर अपने मोहक पंखों को पसार कर नृत्य कर रहे हैं। वे नृत्य के रूप में तुमसे वापस आने की मनुहार कर रहे हैं। अतः हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, इन मयूरों का मोहन नृत्य देखने के लिए एक बार पुनः इस पावन धरा पर आओ।
अंबर चिला नापती हल्दी घाटी निहार, जोवे थारी बाटड़ी चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, ऊंचे आकाशों में चिलों ने एक क्षितिज को नापकर हल्दी घाटी को पूरी तरह निहार लिया है। उन्हें मांस के लोथड़ों का उनका प्रिय भोजन नहीं मिल रहा है, जैसा कि हल्दी घाटी के युद्ध में दुश्मनों की कटी हुई लाशों के रूप में उन्हें मिला था। उन्हें अभी तुम्हारे पुनः आगमन का इंतजार है। चकवा चकवी कमेड़िया पिक केरी पुकार, पाछो पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, चकवे चकवी का जोड़ा तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा है। कमेड़ी और कोयल भी तुम्हारे आगमन की प्रतीक्षा कर रही हैं, ताकि तुम्हारी छत्र छाया में उन्हें शांत वातावरण और अनुराग भरा जीवन मिल सके। उड़ उड़ आए फुदंकिया फूल सुगंध अपार, पाछो पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, प्रतीक्षा है उन सुगंध कांक्षी पुष्प रूपाकृष्ट तितलियों को शांत रस लीन जीवन जीने की। तुम्हारे संरक्षण में ऐसा जीवन जी सकेगी। अतः हे महाराणा प्रताप, तुम पुनः इस पावन धरती पर अवश्य आना। आंबो जामुन नीमड़ो बड़ला हाड़ पसार, पाछो पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, आम्र वृक्ष जामुन और नीम के पेड़ तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। वट वृक्ष भी अपनी डाल रूपी भुजाओं को पसार कर तुमसे आने का आग्रह कर रहे हैं। उनके आग्रह की रक्षा करो और वापस आओ। सागवान शीशम तरु पाना तणी पुकार, पाछो पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, सागवान और शीशम तक के तरुवार के पत्ते पत्ते तुमसे पुकार रहे हैं। तुम्हारे विश्राम करने और घावों को सहलाने के लिए इन वृक्षों का पत्ता पत्ता आतुर है। तुम इनकी आकांक्षा को पूरी करो। रज रज रंगी रगत सु माटी करे पुकार, पाछो पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, तुमने धरती के कण कण को दुश्मनों के रक्त से रंजित कर दिया था। एक बार फिर आजादी के लिए धरती तुम्हें पुकार रही है। तुम इस धरती को पुकार सुनाओ और आओ, फिर से आओ। खेजड़िया खजूर तरु बेलड़िया फलदार, पाछो आओ पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, मरु क्षेत्र के खेजड़े और खजूर के तरवर के साथ फलों से लदी बेलें तुम्हारे आतिथ्य को निमंत्रित कर रही हैं। इनका आतिथ्य स्वीकार करो हो और चेतक के सवार एक बार पुनः इस पावन पृथ्वी पर लौट आओ। सीताफल पीपल तरु थोर बोरड झाड़, पाछो पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, मेवाड़ क्षेत्र के प्रसिद्ध फल सीताफल और परमेश्वर के प्रतीक पीपल के वृक्षों के साथ मरुभूमि के थोर बेरियां और अन्य अनेक झाड़ बांट के भी तुम्हारे आगमन को लालायित हैं। उनकी इस लालसा को पूरा करो और पुनः इस धरती पर जन्म लो। हिरणा सांभर रोजड़ा केहर तणी दहाड़, पाछो पातल आवजे चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, तुम्हारे पुनरागमन की प्रतीक्षा बैरे सिंगे हिरणों के साथ यहाँ की नील गायें भी कर रही हैं। इतना ही नहीं, अरावली पर्वत श्रृंखला के सिंह भी दहाड़ दहाड़ कर तुम्हें निमंत्रित कर रहे हैं। तुम तो स्वयं सिंह थे, कम से कम उनकी दहाड़ सुनकर तो लौट आओ। हल्दी घाटी समर ने राम लक्ष्मण निहार, मर्यादा राखी मर्द चेतक रे असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, तुम्हारे मर्यादित हल्दी घाटी की युद्ध को निहार कर राम और लक्ष्मण भी कह उठे कि स्वाभिमान के प्रतीक मर्द महाराणा प्रताप ने अपनी कुल की मर्यादा रखी है। उनके आशीर्वाद से तुम पुनः इस धरती पर जन्म लो। वे सेल जिरह भक्तरिया बरछी वा तरवार, किंकर तिरस मिटाव सी चेतक रा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, तुम्हारे और तुम्हारे सहायकों के वे भाले
और जीरे बख्तर के साथ बर्छियां और तलवारें अपनी प्यास कैसे बुझाएंगी। तुम्हारे प्रहार से ये दुश्मन की छाती से खून पीकर अपनी प्यास बुझा लेते थे। अब तुम्हारे बिना उसकी प्यास कौन बुझाए। कहते उनकी तृप्ति के लिए पुनः आओ। देव देवरिया देवता से दरारा नर नार, पाछो पातड़ आवजे चेतकरा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, सभी देवतागण यहाँ तक कि इस भूम के भूमिया और क्षेत्रपाल जैसे लोक देवताओं के साथ मेवाड़ी धरती के सभी नर नारी आने की बाट जो रही हैं। तुम शीघ्र इस धरती पर आओ। काट काट कटक रणधर, जूंज जूंज जूंझहार, पाछो पातड़ आवजे चेतकरा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, अनेकों महावीर योद्धा रण क्षेत्र में डटे कट कट कर हो गए जुझार देवता। ये सब तुम्हारी ही प्रेरणा शक्ति का प्रताप है। आओ जूझने और बलिदान प्रेरणा देने के लिए हे महाराणा प्रताप। नाडा नाडी नाडिया बहती गंगा धार, पाछो इणधर आवजे चेतकरा सवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, तुम्हें बुला रहे हैं ये पोखर, सरोवर और नाड नाडियां, छोटे तालाब। पावन गंगा की धारा भी तुम्हें आने का निवेदन कर रही है। स्नेह, शीतलता और पावनता की रक्षा करने के लिए हे प्रताप, पुनः तुम इस धरा पर आओ। हल्दी घाटी समर में देख सगत ओतार, भिन्न भिन्न धड़ सिसोदिया चित्तकरा अश्वार। हे चित्तक के स्वार महाराणा प्रताप, तुम और तुम्हारा सिसोदिया वंश धन्य है। साक्षात शक्ति के अवतार की तरह तुमने हल्दी घाटी के सम्रांगण में अपना जो रौद्र रूप दिखाया, उसे देखकर शत्रु दल कंपायमान हो गया। तुम्हें धन्य है महाराणा प्रताप। भीष्म हरिक के बैकुंठ में दोनों भुजा पसार, गले लगा लूं सूरमा चेतकरा असवार। हे महाराणा प्रताप, बैकुंठ धाम में बैठे महारथी पितामह भीष्म भी तुम्हारा युद्ध कौशल देखकर प्रसन्नचित हैं। वे दोनों भुजाएं पसार कर तुम्हें गला लगाने के लिए आतुर हैं। हे चेतक के सवार, तुम धन्य हो। अर्जुन भीमो सुरंग में दोनों सोच विचार, पातड़ आ गले मिला चेतकरा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, पांडव वंश के अर्जुन और भीम जैसे महायोद्धा भी तुम्हारी वीरता पर विमर्श कर रहे हैं। वे दोनों सोच विचार कर तुमसे गले मिलना चाहते हैं। हे चेतक के सवार, ऐसे महायोद्धाओं की सराहना हर किसी को नहीं मिलती। तुम सौभाग्यशाली हो। हल्दी घाटी रे समर गुंजी जय जयकार, शिवरा ओकलिंग नाथ ने चेतकरा असवार। हे चेतक के सवार महाराणा प्रताप, ये हो गया कीर्ति स्तंभ जय जयकार का, राष्ट्र भक्ति और देश प्रेम के स्वाभिमान और स्वतंत्रता प्रेम का प्रतीक बन गया है हल्दी घाटी का युद्ध। और ये सब एकलिंग नाथ की कृपा का प्रसाद है। धन्य है तुम्हारे आराध्य देव और तुम। गिगन भलाई ढह पड़ो, रूठो कुदरत आप, सुपने शीश झुके नहीं महाराणा प्रताप। चाहे ये गगन नीचे गिर पड़े और धरती पर बिखर जाए, भले ही प्रकृति रुष्ट होकर उत्पात मचाने लगे, लेकिन महाराणा प्रताप का शीश तो स्वप्न में ही नहीं झुक सकता। वे तो अपना शीश केवल एकलिंग नाथ के आगे ही झुकाते हैं। अकबर साहेद पावियो काट कटक अणमाप, हिंदू हिंदूपन राखियो महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप ने अनगिनत शत्रु सैनिकों को काट काट कर बादशाह अकबर को तृप्त नहीं संतृप्त कर दिया। हिंदुस्तान की आन बान और शान के साथ हिंदुत्व को कायम रखने का काम कर दिखाया महाराणा प्रताप ने। रंगत रंगी हल्दी घाटी रैयो अकबर कांप, अभिमानी फौजा दड़ी महाराणा प्रताप। हल्दी घाटी के युद्ध क्षेत्र में अपनी सेना के अनगिनत सैनिकों के शव और रक्त रंजित धरती देखकर बादशाह अकबर कांप उठा। अहंकार अभिमान से ग्रस्त दुश्मन दल का दमन कर दिया महाराणा प्रताप ने। धन्य ऐसे महावीर योद्धा को जय हो। भूख प्यास सहता थका घावा घायल आप, मुड़ न पाछो झांकियो महाराणा प्रताप।
युद्ध भूमि में महाराणा प्रताप अनेक घावों से घायल हो गए। भूख प्यास सहते रहे, परंतु युद्ध भूमि में कभी पीठ नहीं दिखाई। महाराणा प्रताप ने नमन है महाराणा प्रताप जैसे सूरवीर को। कुंवर बिलखता देखने कसक कालजे ताप, पण हिम्मत हार्या नहीं महाराणा प्रताप। अपने राजकुंवर को भूख और प्यास से व्याकुल देखकर, बिलखता देखकर महाराणा प्रताप का कलेजा भर गया। उसका हृदय द्रवित हो उठा, लेकिन फिर महाराणा प्रताप ने हिम्मत नहीं हारी और मुगल सेना का डटकर मुकाबला किया। रगत पलटियो आप रो, बन्यो विरोधी आप, पण पथ पग चूक्यो नहीं महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप का अनुज शक्ति सिंह एक रक्त होते हुए भी उनमें विमुख हो गया, फिर भी वह महाराणा प्रताप को अपने स्वतंत्र पथ से विचलित नहीं कर सका। स्वतंत्रता के पथ पर वे निर्भीकता से चलते रहे। धन्य है ऐसे स्वाभिमानी वीर महाराणा प्रताप। घाती घातक जाल रच, मनरी काडी भाप, तुरंत जाल ने ताड़ गो महाराणा प्रताप। आक्रमणकारियों और बादशाह अकबर के मुगल सैनिकों ने भयंकर जाल रचे और अपने मन के षड्यंत्रकारी भाव निकाले, परंतु महाराणा प्रताप हंसता हुआ दुश्मन का चक्रव्यूह तोड़कर अपने पराक्रम का परिचय दिया और सभी षड्यंत्रों को पहले से ही भांप लिया। डूंगर डूंगर भटकियो छया कोटि संताप, आजादी रे कारणे महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप ने आजादी की रक्षा के लिए कोटि कोटि कष्ट सहे, अरावली की पहाड़ियों में भटकते रहे। महाराणा ने ऐसे घोर कष्ट सिर्फ इसलिए उठाए कि वे आजादी के परवाने थे और स्वतंत्रता के प्रेमी। प्राण अरप परण अटल, के हर निज पड़ थाप, दिवलो आजादी तणो महाराणा प्रताप। मेवाड़ी सिंह महाराणा प्रताप ने अपनी संपूर्ण शक्ति लगाकर प्राणों की परवाह न करते हुए अपने प्रण से मातृभूमि की रक्षा की। यही महायोद्धा महाराणा प्रताप आजादी के दीप की अखंड ज्योति बन गए और पूरे हिंदुस्तान में आजादी की प्रतीक बन गए। स्वाभिमान नैनार में उजड़ ही उड़ो साफ, बांको बाकी आनड़ी महाराणा प्रताप। प्राणवीर महाराणा प्रताप के नयनों में स्वाभिमान का सुरमा रम गया। उनका हृदय उज्जवल और स्वच्छ था। रणभंग के महावीर महाराणा प्रताप युद्ध भूमि में भी अपना अपूर्व कौशल दिखा गया और अपनी आन बान की अखंडित बनी रही। अकबर सुपनो उजड़ गो, आबे चढ़ गयो ताप, चैन गमायो साहरो महाराणा प्रताप। वीरवर महाराणा प्रताप का नाम स्मरण मात्र करने से अकबर बादशाह का आराम हराम हो गया। उसके सभी सोपन मिट्टी में मिल गए। वहीं महाराणा प्रताप की यश का प्रकाश और उसकी पताका ऊंचे गगन में फहरा गई। भगत रगत जद मांगियो, कस्या कवच डिहाल, पत राखी प्रताप री झेली झड़बी लाल। जब समय ने रक्त की मांग की, तब वीर भीलों ने कवच कसा। कवच क्या कसा, अपने तन को ही कवच बना लिया। महाराणा प्रताप की प्रतिष्ठा की रक्षा स्वयं ने कष्ट सहन करके की। मिलिया अकबर मान, रूप रोपी किला है, अनेक अनंग जड़ लिया, झेली झड़ बिला है। राजा मान सिंह बादशाह अकबर से मिलकर स्वयं भीलों का बाधक बन गया और उसके सामने अनेक समस्याएं खड़ी की, परंतु नंगे बदन साहसी भील स्वतंत्रता की अग्नि हृदय में लिए हुए इस आफत को अपने तन पर झेल गए। हक आजादी कारणे घाव से हा ढीला है, मर्या कट्या मुड़िया नहीं, जेली झड़ भिला है। स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए इन भीलों ने अपने बदन पर अनेक शास्त्रों के घाव सहन किए। युद्ध भूमि में अनेक साहसी भील जूझते हुए कट-मट मर गए, लेकिन उन्होंने दुश्मन को अपनी पीठ नहीं दिखाई। मारक प्रहार झेलकर भी भीलों ने अपना पराक्रम दिखाया। पग पग कटिया केहरी, पन्न दीदी धरा है, हल्दी घाटी आंगणे, झेली झड़ बिला है। कदम कदम पर शेर रूपी भील युद्ध में कट मरे, परंतु दुश्मन के हाथ मातृभूमि नहीं लगने दी। हल्दी घाटी के उस प्रसिद्ध सम्रांगण में भीलों ने पराक्रम के साथ युद्ध लड़ा और दुश्मन के प्रहारों को सहन किया।
कर मनवारा भोतरी जुइया भड़ खेता है, मूंड रुड़ाया मुगलरा झेली झड़ बिला है। महाराणा प्रताप के सहायक इन भील वीरों ने मौत को मुनहार करके अपने गले लगाया और वे समर भूम रूपी रण खेत में जबरदस्त जूझे। उन्होंने मुगल सेना के कई सैनिकों के सिर काटकर धराशायी कर दिए और शत्रु दल के प्रहारों को सहन किया। लासारो डिगलो लग्यो चंचल भी चिला है, पग पग सतिया सत धरे झेली झड़ बिला है। इन भील वीरों की लाशों का ढेर लग गया। रक्त और मांस के लोथनों को देखकर चीलों में चंचलता आ गई और वे तृप्त हुई। युद्ध में रण खेत रहे इन वीर भीलों की पत्नियों ने सत्यव्रत का पालन किया। ऐसे पराक्रमी भील पुरुषों को नमन। हरि डकत न हा बिना म्यान वड़े न खग, समर रमत पत्तातणी मुड़े न पाछा पग। महाराणा प्रताप के वीर योद्धा रणमल पत्ता की तलवार दुश्मन के रक्त से स्नान किए बिना वापस म्यान में नहीं जाती थी। वह तो म्यान में रक्त से सनकर ही पहुंचती थी। वीर पत्ता ने युद्ध भूमि में ऐसी रमत मचाई कि उनके पैर पीछे नहीं मुड़े, आगे ही आगे बढ़ते गए। एक बार पत्ता तणो बैरी गयेंद गुड़ंत, झटपट के हर झपटियो पग पग शीस पड़ंत। महावीर पत्ता के एक ही पुरसल प्रहार से दुश्मन की सेना के हाथों के दो टुक टुक होकर गिर पड़ते थे। वह सिंह के समान दुश्मन दल पर ऐसे झपटता था कि उसके हर एक कदम पर शत्रु दल की सेना के सैनिकों के शीश कटकर धराशायी हो रहे थे। मुड़ के गढ़ चित्तौड़ रो पत्तो लड़े रण खेत, रेल पेल रंग तातणी धिन दिन वा रेत। वीरवर पत्ताजी को रण क्षेत्र में शत्रु दल से जूझते हुए देखकर चित्तौड़ का किला भी मुस्कुराने लगा। उसके प्रहारों से दुश्मन दल से रक्त से रंजित हुए धरा भी धन्य हो गई। बारंबार नमन ऐसे पराक्रमी पत्ता को। बालक बूढ़ा सूरमा झपटे खागा खींच, चित्तौड़े गढ़ आंगणे रंगता कीचा कीच। चित्तौड़गढ़ के सम्रांगण में बालक बूढ़े और जवान सभी वीर योद्धा तलवार ताने मर्यादा की रक्षार्थ शत्रु दल पर झपट पड़े। इन बलिदानी सूरमाओं ने आर्दिल से रक्त से उस किले के प्रांगण में कीच मचा दी और वह रक्त नदी की मानिंद बहने लगी। फूल तणी से जा तजी तज रूपालो रूप, भील वीर जूझे समर पातल त्यागी भूप। शयन कक्ष की पुष्प के समान कोमल सेजों को त्यागने के साथ ही रूपसी रानी का मुंह छोड़कर जब महाराणा प्रताप रणभूमि में जूझ रहे थे तो उनके इस त्याग को देखकर भील वीर भी कंधे से कंधा मिलाकर डट गए। पग पागड़ियों मेलता धन बोली हर खंत, मुंह नहीं पाछो झांकणो रगत रंगीतो कंत। घोड़े के पगड़ियों में पैर रखती ही अर्थात अश्वारूढ़ होने से समय वीरांगना अपने पति वीर योद्धा से हर्षित होते हुए कहती है कि हे प्रियतम, रण क्षेत्र में पीठ मत दिखाना, रणभूमि को आरी दल के रक्त से रंग देना और स्वयं को भी रक्त से रंग देना प्राणेश। जबर जुझारा जूझिया हिये पात साहेबी है, मुंड रुड़ाया मुगलरा धन धन पत्ता सिंह। धन्य हो पत्ता जी, तुमने रण क्षेत्र में शत्रुओं के इतने नरमुंड गुड़वाए कि उन्हें देखकर बादशाह अकबर भी भयभीत हो गया। तुम तो अपनी संपूर्ण शक्ति से पराक्रम दिखाते हुए अंतिम समय तक जूझते रहे। वाह पत्ता, वाह आपकी जय हो। समर देख इचरज भयो, सुरंगा अर्जुन भीम, शीश दिया हर खावता पते न दीदी सीम। हल्दी घाटी के युद्ध में रणमल पत्ता जैसे पराक्रमी वीरों को देखकर सर्वग्रस्त अर्जुन और भीम जैसे बलवीरों को भी बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्हें इस बात ने चकित कर दिया कि वे पत्ते ने युद्ध भूमि में डटकर अपना शीश दे दिया, लेकिन अपनी मातृभूमि की सीमा का एक सूतखंड भी दुश्मन के हाथ नहीं लगने दिया। अणगादल माया धना राख्यो दूध पवीत, अणगादल बैकुंठ में पात साह मुख पीत। वीरवर पत्ताजी ने अपनी माता के पवित्र और उज्जवल दूध को अबोट रखा और उस पर दाग नहीं लगने दिया।
स्वयं भी बेदाग स्वर्ग का वर्ण कर गए। ये देखकर बादशाह अकबर का मुंह है पीला पड़ गया। गेल अमरता बढ़ गयो धर केसरिया भेष, हंसता निचरावल हुआ भिन्न भिन्न और देश। केसरिया वस्त्र धारण कर अमरता के पथ पर अनेक वीर बढ़ते गए। वे हंसते हुए मातृभूमि की रक्षा न्यौछावर हो गए। वीरवरों का ऐसा भारत देश धन्य है जहाँ बलिदानी पुरुष जन्मा करते हैं। उदय प्रताप रीधरा मन मोवणा पहाड़, सूरा तणी खान अठे अधरती मेवाड़। महाराणा उदय सिंह और महाराणा प्रताप की मनमोहक पहाड़ों से युक्त ये धरा सूरवीरों की खान है। मेवाड़ की इस धरती को नमन जहाँ हिंदू सूर्य महाराणा प्रताप जैसे महावीर ने जन्म लिया। कोखा केहर नीप जे बेरी आडी बाड़, शीर कटिया धड़ जूझता आ धरती मेवाड़। मेवाड़ की इस धरती की कूक से सिंह के समान वीर जन्मते हैं जो मातृभूमि की रक्षा के लिए दुश्मनों को आड़े बाड़ बनाकर खड़े हो जाते हैं। ऐसे स्वाभिमान वीरों के रणभूमि में शीश कटने पर भी उनकी धड़े जूझती रहती हैं। मेवाड़ की ऐसी पावन धरा को नमन। परन अटल सूरा अठे केहर जिया दहाड़, कड़ावत कुंभे सार का आ धरती मेवाड़। इस मेवाड़ की धरती के मर्द दृढ़ प्रतिज्ञ और बहादुर होते हैं। शेर की तरह दहाड़ कर समर में जूझने वाले होते हैं। यही नहीं, महाराणा प्रताप जैसे कलापार की भी इस मेवाड़ी धरती पर हुए हैं। 80 घावा घावड़ो सांगो मांडी राड़, पानीपति बैरी कपे आ धरती मेवाड़। इस धरती के जाए जन्मे महाराणा सांगा ने अपने तन पर 80 घाव सहन करके भी युद्ध से कभी मुख नहीं मोड़ा। पानीपत के रण क्षेत्र में उसकी वीरता देखकर दुश्मन दल कांप उठा था। रण रमता मन में हरक, सूर सिरोही काड, गोरा बादल नीपजे आ धरती मेवाड़। मेवाड़ की इस धरती के योद्धा रणभूमि में युद्ध रमत करते हुए अत्यंत हर्षित होते हैं। यहाँ तो गोरा बादल जैसे वीर पैदा होते हैं जो दुश्मन को चट्टी का दूध याद दिलाते हैं। मेवाड़ की ऐसी धरती को नमन। महल गणा रेलियावना मिन खामन में लाड, दर्शन नित जगदीशरा आ धरती मेवाड़। इस धरती के लोगों के मन में अटूट प्रेम है। यहाँ मन भावन और सुहावने महल और गवाक्ष झरोखे हैं। यहाँ तो नित्य प्रति श्री जगदीश भगवान के दर्शन का सुअवसर प्राप्त होता है। मेवाड़ की ऐसी धरती पर जन्म लेने वाले लोग धन्य हो जाते हैं। तृण चाब प्रण राखवे पातल भूमियों पहाड़, मायड़ दूध न लाजनो आ धरती मेवाड़। मेवाड़ के धरती पुत्र महाराणा प्रताप मातृभूमि की रक्षा की प्रतिज्ञा के लिए पहाड़ों में भटकते रहे। उन्होंने घास के तिनकों से अपनी क्षुधा शांत की। उन्होंने अनेक कष्ट सहे लेकिन अपनी माता के दूध को लज्जित नहीं होने दिया। महाराणा प्रताप की ऐसी वीर भूमि को बारंबार नमन। जग चावै है त्याग तप, मिले न जग में जोड़, पूत दियो हित मामरे पन्ना काटो दौड़। इस मेवाड़ की लाडली बेटी पन्ना धाय ने स्वामी के पुत्र की रक्षा करके अपने कलेजे के टुकड़े का बलिदान दे दिया। पन्ना धाय का ये त्याग जग प्रसिद्ध है। उसकी समानता करने वाला संसार के इतिहास में अन्य कोई उदाहरण नहीं है। 4 धाम तीर्थ अठे रमे द्वारकाधीश, भगतीरी गंगा बहे पाप हरे जगदीश। इस धरती पर चारों धाम के तीर्थराज हैं। द्वारकाधीश स्वयं यहाँ रमण करते हैं। भक्ति की पवित्र गंगा यहाँ बहती है। इसी कारण भगवान जगदीश यहाँ के निवासियों को सभी पापों से मुक्त करते हैं। निर्मल जल सरोवर भर्या पिछोड़ो राज समंद, ढेबर फतेह सागर ने देखा मन आनंद। इस धरती पर डेबर, फतेह सागर और राजसमंद जैसे मानव मनों को आनंदित करने वाले सरोवर हैं। इन्हें देखते ही हृदय आनंद मग्न हो जाता है। निर्मल जल के ऐसे सरोवर और झीलों के कारण यहाँ के वासिंदे भी निश्चल हैं। शीश कट्या झुक्या नहीं, ऊंची शान प्रताप, जस कीरत जग मोकड़ी, हर मोती में आब। इस धरती के पुत्र महाराणा प्रताप की
आन बान और शान निराली है। यहाँ के वीर शीश कटा सकते हैं लेकिन झुका नहीं सकते, इसलिए यहाँ के महावीरों की कीर्ति गाथा संपूर्ण संसार में गाई जाती है। यहाँ के हर मोती में आब है, ऐसी वीर धरा को नमन। हल्दी घाटी रंगत रंगी, इन हकीम खां सूर, मान अकबर का पिया रयो न मुखड़े नूर। इस धरती पर सतरंगी हल्दी घाटी के रण क्षेत्र में हाकिम का सूर की बहादुरी और रक्त रंजित धरा को देखकर बादशाह अकबर और उसका सेनापति मान सिंह भी कांप उठा। उनके मुख की चमक फीकी पड़ गई और चेहरे की आग उतर गई। नार पणो पदमण राख्यो, उजड़ायो इतिहास, पग पग सूरा कट पड़या, सिर दे दियो उजास। इस धरती की महारानी पुत्री पद्मिनी ने अपनी नारीत्व की रक्षा की और अपने शीतल व्रत का पालन किया। जोहर की ज्वाला में अग्नि स्नान कर उसने इतिहास को उज्जवल कर दिया। यहाँ के सूरवीर मातृभूमि और नारी रक्षा के लिए कदम कदम पर कट मरे, अपने शीश कटाकर इस धरा को उजासित कर दिया। दुर्गाणी जग अवतरी, विद नारी बगशीस, धरण संकट हरण ने हाडी दे दो शीश। यहाँ हाडी रानी दुर्गा के रूप में अवतरित हुई है। ये तो विधाता का अनूठा दान था। चुंडावत राणा ने जब युद्ध मैदान में जाते हुए हाडी रानी से निशानी के रूप में कुछ देने को कहा, तो रानी ने धरती के संकट को हरने के लिए अपने पति को अपना शीश ही काट करके सौंप दिया। अणगादल जोबन रयो, उम्र बरस 25, आयो अरिधर नापने हाडी दीधो शीश। हाडी रानी ने 25 वर्ष की आयु तक अपने यौवन की पवित्रता बनाए रखी। जब शत्रु मातृभूमि पर चढ़कर आया तो हाडी रानी ने स्वयं अपना शीश काटकर निशानी के रूप में अपने रणशूर पति को दे दिया। कंवरी चंवरी उतरगी, पाए गणी आशीष, सेज रमन ठोकर दई हाडी दीदो शीश। राजकुमारी हाडी परिजनों के आशीर्वाद को लेकर चंवरी में पानी ग्रहण संस्कार लिया और मान मर्यादा के लिए एक क्षण में सजी हुई सेज और वैभव को ठोकर मारकर उसने अपना शीश काटकर निशानी के रूप में अपने पति को सौंप दिया। ओड सुहागी चूंदड़ी, जपे नाव जगदीश, खग निज कर सु खींचने दाढ़ी हाडी दीदो शीश। अमर सुहाग की चुंदरी ओढ़कर हाडी रानी ने हरि का स्मरण किया, फिर अपने हाथ में तलवार चलाकर उसने अपना शीश काट डाला और मोहग्रस्त हुए अपने रणशूर पति को निशानी के रूप में दे दिया। रूप मोयो निज कंत ने हाडी मनडे रीस, पी पेरो थे चूड़ियां मुंह देसु निज शीश। अपनी प्रियतम राव चुंडा को अपने रूप रंग और यौवन से मोहग्रस्त देखकर हाडी रानी का मन क्रुद्ध हो उठा। उसने अपने हाथ में तलवार थामी और बोली, हे प्रियतम, युद्ध मैदान में दुश्मन ललकार रहा है, तुम मेरे रूप मोह में ग्रस्त, तुम ये चूड़ियां पहन लो, मैं स्वयं युद्ध भूमि में अपना शीश समर्पित करूंगी। कायर बन गया सूरमा, नैन झुका मुख पीत, हाडी बन चाउंडा आ, वीरत दिन है पवित। जब रणबांकुरा पति उसके रूप रंग से मोहित होकर कायरता प्रदर्शित करने लगा, उसका मुख पीला पड़ गया और नेत्र झुके। तब हाडी रानी रणचंडी बनी तथा अपना शीश काटकर प्रीतम को सौंपते हुए वीरत्व को पवित्र कर दिया। कंता किम रण पग धरे, किवलो पोयण फूल, सेज सूल छुयो नहीं, किया सहे रणसूल। प्रियतमा अपने वीर पति को कटाक्ष में उल्हाना देते हुए कहती है कि तुम युद्ध भूमि में कैसे जा सकते हो, तुम तो कमल के फूल जैसे हो, तुम सेज सयज सूल को सहन नहीं किया तो युद्ध भूमि के रणसूल को कैसे सहन करोगे। सुत्यो सिंह जगावियो, कफन बांधियो शीश, पीव से नानी मांगता हाडी सूंप्यो शीश। हाडी रानी ने ये कहकर सोए हुए सिंह को जगा दिया और उसने अपने सिर पर कफन बांधकर वह युद्धोन्मत्त हो गया। लेकिन जब रानी के मोह से ग्रस्त होकर उसने निशानी मांगी तो रानी ने निशानी के रूप में उसे अपना शीश ही सौंप दिया। हाडी ताना मारता गया राव जी उठ, मूस तनी छाती बंदी, हाथ सिरोही
मूठ। हाड़ी रानी के कटाक्ष से राव जी उठ खड़े हुए। युद्धोन्मुख होते हुए उसकी मूंछ तन गई और सीना कवच से बंध गया और हाथ सीधा तलवार की मूठ पर जा पहुंचा। उन्होंने हाथ में शस्त्र थाम लिया। सेजा तज गोरी तजी अस पगड़ियो पग, धरा हिली आभो कपे चुंडे खींची खग। राव चुंडा जी ने स्वाभिमान और मातृभूमि की रक्षा के लिए अपनी सेज सैया को तजते हुए रानी का कटा हुआ शीश देख करके सीधे अश्वारूढ़ हो गए। उनका पैर सीधा घोड़े के पागड़े पर गया। अश्वारूढ़ होकर उन्होंने जैसे ही अपनी म्यान से तलवार खींच ली कि धरती हिल उठी और आकाश कांपने लगा। सेनानी इन माथरी कुण दीनी जगमा है, कहो किया कांपी नहीं हाडी लाडी बाह। इस प्रकार की शीश रूपी निशानी भला संसार भर में किसने दी है? मुझे आश्चर्य है कि स्वयं का शीश काटते हुए नववधू हाड़ी रानी का बाह तक क्यों नहीं कांपी। बारंबार नमन ऐसी वीरांगना को जिसने अपने पति को युद्धोन्मुख करने के लिए अपना शीश बलिदान कर दिया। ठाओ चाओ जगत में चुबे नभ चितोड़, सूर समरधर जूंझता धन जयमल राठौड़। गगनचुंबी चित्तौड़ का किला संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध है। जयमल राठौड़ जैसे वीर धन्य हैं जिन्होंने इस धरा पर जन्म लिया जहां समरभूमि में सूरवीर जूझते हुए बलिदान हो गए। स्वाभिमान नैनार में तनड़े फाटा लीर, झड़ झेली बीला गजब बैरी छाती चीर। धन्य इस धरती के वीर भील जिनके नयनों में स्वाभिमान के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। उन्होंने अपने तन पर कटे फटे वस्त्र पहन रखे थे या नंगे बदन थे, लेकिन उन्होंने युद्ध भूमि में दुश्मनों की छाती को चीरकर कोहराम मचा दिया। जोहर साका इण धरा हुआ गणा गमसान, चित्तोड़ो दीदो नहीं पत्ते दीदो प्राण। इस धरती पर जोहर हुए और वीरों ने शाके किए। इस वीर भूमि पर बहुत से युद्ध हुए। वीर पत्ताजी ने अपने प्राण दे दिए, लेकिन चित्तौड़ के गढ़ को दुश्मनों के हाथ नहीं लगने दिया। ऐसे प्रणवीर पत्ता को नमन जिसने अपनी प्राणों की परवाह न करके मातृभूमि की रक्षा की। रंगतारा फागण रमे घम होवे घमरोड़, मीरा मोयो सांवरो लीदो नेहा मोल। यहाँ होली रंगों और गुलालों से नहीं खुनी होली खेली गई। रक्त रंजित इस धरती पर बहुत से घमासान युद्ध हुए और इस धरती ने भक्तिमती मीरा जैसी भक्त शिरोमणि को जन्म दिया जिसने बचपन में ही श्री कृष्ण को मोह और स्नेह से उन्हें अपना बना लिया। थिर थात ओकलिंग रो खोले अंत किवाड़, भक्तिरी गंगा बहे आ धरती मेवाड़ आ धरती मेवाड़। धन्य है मेवाड़ की धरती जहाँ भगवान एकलिंग नाथ का कैलाशपुरी मंदिर है। इस मंदिर के कपाट पवित्रता के प्रतीक हैं जिनके खुलने पर मानो भक्ति की पावन गंगा बहती हो। मेवाड़ की ऐसी धरती को नमन। भारत मारे मुगट में जड़ियो भामो नग्न, इंद्र मन इचरज भयो देख उजासो जग। भारत माता के रत्न जड़ित मुकुट में चमकते हुए आब वाले मोती का प्रकाश विश्व भर में फैलता देखकर इंद्र भी आश्चर्यचकित रह गए। भामासा की दानवीरता के ऐसे उज्जवल मोतियों ने सारे जगत में प्रकाश कर दिया। वह भामासा वह है। कर्ण कहे बैकुंठ में भामा दानी आव, सुर्ग बारणों खोलता हिवड़े हरक उमाव। महादानी राजा कर्ण स्वर्ग में बैठे भामासा के त्याग को देख रहे थे। वे भामासा की दानवीरता से प्रभावित होकर उन्हें स्वर्ग का आमंत्रण दे रहे हैं। आओ भामासा, ऐसा कहते हुए उनके हृदय में अपार हर्ष हो रहा है। महिमा थारे दान री चावी चारू कूट, इक हथ थामो दान दे दूजो खगरी मूठ। हे दानवर्ती भामासा है, तुम्हारे दान की महिमा सारे संसार में प्रसिद्ध है। हे महान वीर पुरुष, तुम एक हाथ से दान दे रहे हो और दूसरे हाथ से शत्रु का संहार कर रहे हो। धन्य हो भामासा, धन्य हो। जस कीरत जग में गणी, झुकी न इनरी करद, जग में मेलो राम जी भामा जेड़ो मरद। हे दानशील भामासा है, इस संसार में तुम्हारी यश कीर्ति चारों तरफ पसर गई है।
युद्ध भूमि में तुम्हारी तलवार तक नहीं झुकी है, वह शत्रुओं को संहार करती हो रही है। हे राम, भामासा जैसे ऐसे मर्द को तुम संसार में पुनः जन्म दो, जिससे ये मेवाड़ी धरती का एक बार पूरे गौरवान्वित हो सके। दानारी मुकुटामणि रत्ना केरी रेख, अकबर थारे भाग में भामे रूपी मेघ। हे भामाशाह, तुम दानदाताओं की मुकुट मणि हो, तुम रत्नों के रत्न हो, अमूल्य रत्न हो। तुमने अपार धन का दान कर बादशाह अकबर की विजय रथ को वापस मोड़ दिया, मानो तुमने अकबर के भाग्य में लोहे की कीली गाड़ दी हो। धन्य हो तुम। लिच्छमी अर्पण कर गयो दानशील भामा है, पग पाछा बैरी तना झेली झड़ बिला है। हे दानशील भामाशाह, तुमने महावीर महाराणा प्रताप श्री की योद्धा के समक्ष संकट के समय में धन संपदा अर्पित कर धन्य हो गए। तुम्हारे इस त्याग से ही भील योद्धाओं ने भी स्वयं आफत झेलकर शत्रुदल को वापस खदेड़ दिया था। दानवीर भामू अठे करग्यो अमर नाव, तन मन धन तीनू दिया चढ़ गो सतरी नाव। दानवीर भामाशाह ने महाराणा प्रताप को संकट के समय में अपना सारी धन संपदा सौंप कर इस जगत में अपना नाम अमर कर लिया। उसने सिर्फ धन ही नहीं सौंपा, बल्कि अपना तन मन भी महाराणा प्रताप और मातृभूमि को अर्पित करके सत्य की नैया पर सवार हो गया। रगत पूर रण जोत में सेंजे कियो उजास, पुनरो पथ चुक्यो कठे इन रचियो इतिहास। आजादी की ज्योति में अपना रक्त रूपी तेल पूर कर संपूर्ण संसार भर में प्रकाश कर दिया। पुण्य के पावन पथ पर चलते हुए भामाशाह तनिक भी विचलित नहीं हुए। इस प्रकार उन्होंने इतिहास के पन्ने में अपना स्वर्णिम अध्याय जोड़ दिया। बेरी हेलो पाड़ता पातल रण धर कूच, भामे झड़ झीली गजब दत्त देता मन हूंस। महान वीर योद्धा महाराणा प्रताप को दुश्मनों ने ललकार चुनौती दी तो उसी क्षण महाराणा प्रताप रणभूमि में प्रस्थान कर गए। इधर दानशील भामाशाह ने भी रणभूमि में जूझते हुए हर्षित होकर अपना धन महाराणा को सौंप दिया। सामी भक्ति वीरता झल लम भोम इत शीस, हाडी मीरा धापना पद्मन जोहर तीस। हाड़ी रानी ने देश की रक्षार्थ निशानी के रूप में अपना शीश काट कर दे दिया। भक्तिमती मीरा ने विश्व भर में भक्ति की ज्योति जलाई। वीरांगना पन्नाधाय ने अपने पुत्र का बलिदान दिया और महारानी पद्मिनी ने जोहर की पीड़ा मानव हृदय में रम गई। उसकी गुंजन कण कण में व्याप्त है। कर कमला मन कंप वे विद विद विदनावार, सुर सतसुत से लीछमी मांगे क्यों उधार। गवाक्ष में खड़ी गोरियां कमलीय अधरों पर मुस्कान बिखेर रही हैं, परंतु उनका मन कांप रहा है कि युद्ध भूमि में शत्रुओं से जूझते वीर शहीदों की यश गाथा लिखने वाले कवियों की भाग्य रेखा खींचते समय विधाता धनहीन क्यों खींची है। बोल विधाता बोल। मर्यादा पूछा तने काटे कटक कटार, 16 श्रृंगार गोरड़ी रत्नारी दो धार। मर्यादा का कवच धारण कर रही यहाँ के वीर योद्धा समर भूमि में शत्रु की अपार सेना को काटे जा रहे हैं। गढ़ के गवाक्षों की खड़ी वीर पत्नियां 16 श्रृंगार कर अपने रत्नारे नयनों से अपने स्वामियों की भिड़ंत को देख रही हैं। धन्य है ऐसे वीर योद्धा। रग रग रजमो रजवटा लोरिया गुट की गट, रज राखन रज रज कटे मरणो जोधा पट। युद्ध का उत्साह यहाँ के वीरों के रोम रोम में भरा है। क्यों न हो, यहाँ की वीर माताओं ने अपने पुत्रों को लोरी के साथ समर में जूझने की घुटी जो पिलाई है। तभी तो यहाँ के योद्धा धरती के कण कण की बचाने के लिए स्वयं कण कण खंडित हो जाते हैं। वे मृत्यु का वर्ण करते समय तनिक भी विचलित नहीं होते। जय जय महाराणा प्रताप, जय जय मेवाड़। आज आपके सामने प्रस्तुत है ओजस्वी कविताएं। पहली कविता है वीरों का कैसा हो बसंत। वीरों का कैसा हो बसंत, आ रही हिमाचल से पुकार है उददी गरजता बार बार, प्राची पश्चिम भूनभ अपार। सब पूछ रहे हैं दिग दिगंत, वीरों का कैसा हो बसंत।
वीरों का कैसा हो बसंत। फूली सरसों ने दिया रंग, मधु लेकर आ पहुंचा अनंग। वधु वसुधा पुलंकित अंग अग, है वीर वेश में किंतु अकंत। वीरों का कैसा हो बसंत, वीरों का कैसा हो बसंत। भर रही कोकिला इधर तान, मारू बाजे पर उधर गान। है रंग और रण का विधान, मिलने आए हैं आदि अंत। वीरों का कैसा हो बसंत, वीरों का कैसा हो बसंत। गल बाहें हो या कृपाण, चल चितवन हो या धनुष बाण। हो रस विलास या दलित क्षाण, अब यही समस्या है दुरंत। वीरों का कैसा हो बसंत, वीरों का कैसा हो बसंत। कह दे अतीत अब मौन त्याग, लंके तुमसे क्यों लगी आग। ए कुरुक्षेत्र अब जान जाग, बतला अपने अनुभव अनंत। वीरों का कैसा हो बसंत, वीरों का कैसा हो बसंत। हल्दी घाटी के शिलाखंड, ए दुर्ग सिंहगढ़ के प्रचंड। राणा सांगा का कर घमंड, दे देगा आज स्मृतियां ज्वलंत। वीरों का कैसा हो बसंत, वीरों का कैसा हो बसंत। भूषण अथवा कवि चंद नहीं, बिजली भर दे वह छंद नहीं। है कलम बंदी स्वच्छंद नहीं, फिर हमें बतावे कौन हंत। वीरों का कैसा हो बसंत, वीरों का कैसा हो बसंत। सुभद्रा कुमारी चौहान। दूसरी कविता है भारत से टकराने वाला मिट्टी में मिल जाएगा। हम सबको रक्षा करनी है लड़ते हुए जवानों की, और हमें रखवाली करनी अन्न भरे खलियानों की। तभी योजनाओं का रथ आगे आगे बढ़ पाएगा, तभी मुक्ति अभियान हमारा विजय केतु फहराएगा। भूखे हाथों से मशीन का पहिया नहीं चला करता, भूखे प्यासे हाथों में हल बार बार उछला करता। भूखे सैनिक के स्वर से कब अरी का डर दहला करता, भूखे देशों का अंबर में केतु नहीं मचला करता। हमको फसल नहीं कटवानी सरहद पर इंसानों की, रक्त वर्दी से हमें सृष्टि सुलगानी है शैतानों की। तभी हमारी सत्य कथा को सारा जग पढ़ पाएगा, देश हमारा गौरव के सोपानों पर चढ़ पाएगा। संगीनों की नोक कथाएं कब लिखती अनुराग की, हिम शिखरों पर चला बहाने को अरी सरिता आग की। हम पद्मनियों के बेटे हैं आदत रण के फाग की, अपनी धरती पर उगती है फसल हमेशा त्याग की। कफन बांध कर हम घर से निकले होड़ लगी बलिदानों की, जन्मभूमि हित तन मन धन देने वाले दीवानों की। देख कौन खोलकर सीना भारत से भिड़ पाएगा, हिमगिरी से टकराने वाला मिट्टी में मिल जाएगा। हिमगिरी से टकराने वाला मिट्टी में मिल जाएगा। अगली ओजस्वी कविता है प्रिय स्वदेश है प्राण हमारा। आंखों में प्रतिपल रहता है, हृदयों में अविचल रहता है। वह है बलि, बलि है हम भी, उसका हमको बल रहता है। और सबल इसको करना है करके नव निर्माण। प्रिय स्वदेश है प्राण हमारा, हम स्वदेश के प्राण, हम स्वदेश के प्राण। जनता की सेवा करना है, स्वावलंबन उसमें भरना है। तक्षक तुल्य छिपे जो भक्षक, उनकी भी दुर्मद कर हरना है। रक्षा करना है जग जन की, जिसमें अपना त्राण। प्रिय स्वदेश है प्राण हमारा, हम स्वदेश के प्राण। प्रिय स्वदेश है प्राण हमारा, हम स्वदेश के प्राण। कहीं अशांति न होने देंगे, ये विष बीज न होने देंगे। सतपथ पर जाती नौका को हम न कदापि डूबने देंगे। यही परम कर्तव्य हमारा, यही लोक कल्याण। प्रिय स्वदेश है प्राण हमारा, हम स्वदेश के प्राण। प्रिय स्वदेश है प्राण हमारा, हम स्वदेश के प्राण। अगर समर का अवसर आया,
कोई बैरी सिर पर छाया तो वह भी जानेगा जी में, मानो यह यम के घर से आया। छोड़ेंगे न कदापि उसे हम बिना किए निष्प्राण। प्रिय स्वदेश है प्राण हमारा, हम स्वदेश के प्राण। प्रिय स्वदेश है प्राण हमारा, हम स्वदेश के प्राण। अगली कविता है मैं गाता हूँ गीत। मैं गाता हूँ गीत की जिससे शौर्य शक्ति तत्परता आए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे जीवन में सुंदरता आए। शौर्य नहीं वह जिसमें हिंसावर्ती पल रही, शौर्य नहीं वह जिसमें पशुता तृप्ति चल रही। शौर्य नहीं वह जिसमें पीड़ा घृणा संधायण, शौर्य नहीं वह जिसमें रौरव रूढ़ी खल रही। शौर्य वही निसंशय जो निर्बल शोषित को गले लगाए। शौर्य वही निसंशय जो दानव में भी मानवता लाए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे स्वावलंबन निर्भरता आए। मैं गाता हूँ कि जिससे शौर्य शक्ति तत्परता आए। शक्ति नहीं वह जिसमें पर पीड़न की क्रीड़ा, शक्ति नहीं वह जिसमें अविचारों की इप्सा, शक्ति नहीं वह जिसमें आह कराह कसक्ति, शक्ति नहीं वह जिसमें अधिकारों की लिप्सा। शक्ति वही निसंशय जिसमें निसंबल कुछ संबल पाए। शक्ति वही निसंशय जिसमें अभिनव ओज मुख हो जाए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे बंधु बंधु का आदर पाए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे शौर्य शक्ति तत्परता आए। तत्परता वह जो न नियति के पास फटकती, तत्परता वह जो न भाग्य की रेखा गिनती, तत्परता वह जो न अलस निर्वेद निरखती, तत्परता वह जो न देव दर्शन को चलती, तत्परता कर्तव्य कार्य संगति, सुचिता समता बिठलाए, तत्परता निर्माण पंथ को सुंदर स्वच्छ प्रशस्त बनाए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे सृजन सुरभि संस्कृति में छाए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे शौर्य शक्ति तत्परता आए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे जीवन में सुंदरता आए। सुंदरता वह जो कि प्रकृति में स्वतः पनपती, सुंदरता वह जो कि खेत में खुलती ललकती, सुंदरता वह जो श्रम कर्ण श्रृंगार सजाती, सुंदरता वह जो कर्माकुल आती जाती, सुंदरता निर्वसन वासना रहित राग सीमा बन जाए, सुंदरता मानव के मन को मधुमेह मानवता दे जाए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे धरती स्वर्ग बने मुस्काए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे शौर्य शक्ति तत्परता आए। मैं गाता हूँ गीत की जिससे जीवन में सुंदरता आए। अगली ओजस्वी कविता है आगे बढ़ेंगे। वो बिजली सी चमकी वो टूटा सितारा, वो 16 सा लपका वो तड़पा सरारा, जुनूने बगावत ने दिल को उभारा, बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। गरजती हैं तोपे गरजने दो इनको, धूल बज रहे हैं तो बजने दो इनको, जो हथियार सजने हैं सजने दो इनको, बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। उदालों के फल दोस्तों तेज कर लो, मोहब्बत के सागर को लवरेज कर लो, जरा और हिम्मत को महमेज कर लो, बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। विजारत की मंजिल हमारी नहीं है, यह आंधी है बादे बहारी नहीं है, जिरे हमने तन से उतारी नहीं है, बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। हुकूमत के पिंदार को तोड़ना है, अरीरो गिरफ्तार को छोड़ना है, जमाने की रफ्तार को मोड़ना है, बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। चट्टानों में राहें बनानी पड़ेंगी, अभी कितनी कड़ियां उठानी पड़ेंगी, हजारों कमाने झुकानी पड़ेंगी, बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। हदें हो चुकी खत्म बीमो रजा की, मुसाफत से अब आज में सब्र आजमा की, जमाने के माथे पे ताबना की, बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे।
उफुक के किनारे हुए गुलाबी शहर की निगाहों में बरकताबी कदम चूमने आई है कामयाबी। बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। मसाइब की दुनिया को पामाल करके जवानी के सोलों में तब के निखर के जरा नज़्मे गेती से ऊंचे उभर के बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। महकते हुए मुर्गजारों से आगे, लचकते हुए आबसारों से आगे, बिहिस्ती बरी की बहारों से आगे बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। बढ़ेंगे अभी और आगे बढ़ेंगे। अगली ओजस्वी कविता है राष्ट्र पुरुष ललकार उठा है। राष्ट्र पुरुष ललकार उठा है, रण सज्जा अभिराम सज रही। उठो सपूतो शस्त्र संभालो, रण भेरी अविराम बज रही। उत्तर में बर्बर दानव ने बड़े बड़े विषदंत बढ़ाए। रक्त लिप्सु व लेलिहान है, लाल लाल जबड़े फैलाए। सत पर दसन तोड़ दो उसके, अरे उल्टे पैरों भग जाए। तुम दिग्विजयी वीर तुम्हारी, रणवाहिनी पर काम सज रही। राष्ट्र पुरुष ललकार उठा है। भरत भूमि के आल बाल में विकसे राम कृष्ण के वंशज। तुम हो भीष्म द्रोण अथवा उस महारथी अर्जुन के अंशज। करो धनुष टंकार पुनः जो, दहल उठे दिश दिश के दिग्गज। दुशासन बढ़ रहा अरे, जननी द्रुपदा प्रतिमाएं लाज रही। राष्ट्र पुरुष ललकार उठा है। वीर प्रताप शिवा सांगा के, रक्त रहे ललकार तुम्हें है। हाथ बढ़ाओ लक्ष्मी दुर्गा, देती निज तलवार तुम्हें है। भगत सिंह आजाद और बिस्मिल के, वीर दुलार तुम्हें है। मरण वर्ण की बेला में वह, रण लालसा ललाम सज रही। राष्ट्र पुरुष ललकार उठा है। गरजो महानाद हो ऐसा, अवनी अंबर सब थर्राए। कौन साहसी जो सक्षम, सिंहों के आगे कदम बढ़ाए। बड़ो ब्रज के महाकाल से, वाड़व से घर घर गहराए। सह में भूखंड देखे अरिअनी, स्वतः आयाम तज रही। राष्ट्र पुरुष ललकार उठा है। डिमडिम का रव घोर रुद्र के, साथ भवानी माता है। तांडव का त्योहार भक्त, मुंडों की माल सजाता है। अमर समर में मरकर ही नर, विजय ध्वज फहराता है। करो सत्य उद्घोषित भैरव, शत्रु सैन्य सुक्षात भज रही। राष्ट्र पुरुष ललकार रहा है। राष्ट्र पुरुष ललकार रहा है। राष्ट्र पुरुष ललकार उठा है। राष्ट्र पुरुष ललकार उठा है। अगली कविता है शोणित में डूबा है मनुष्य। मृत्यु के अधूरे स्थूल भाग की मिटे हैं यहाँ। नर का जला है नहीं भाग्य इस रण में। शोणित में डूबा है मनुष्य, मनुष्यत्व नहीं। छिपता फिरा है देह, छोड़ वह मन में। आशा है मनुष्य की मनुष्य में, न ढूंढो उसे धर्मराज। मानव का लोग छोड़ वन में। आशा मनुष्यत्व की विजेता के विलाप में है। आशा है मनुष्य की तुम्हारे अश्रु कण में। रण में प्रवृत्त राग प्रेरित मनुष्य होता, रहती विरक्त किंतु मानव की मति है। मन से कराता मनुष्य पर ध्वंस, बीच तन में नियुक्त उसे करती नियति है। प्रतिशोध से हो दृप्त वासना, हंसाती उसे मन को कुरेदती मनुष्य की क्षति है। वासना विराग दो कगारों में पछाड़ खाती, जा रही मनुष्यता बनाती हुई गति है। ऊंचा उठ देखो तो किरीट, राज धन तप जप योग, योग से मनुष्यता महान है। धर्म सिद्ध रूप नहीं भेद भिन्नता का यहाँ। कोई भी मनुष्य किसी अन्य के समान है। वह भी मनुष्य है न धन और बल जिसे। मानव ही वह जो धनी या बलवान है। मिला जो निसर्ग सिद्ध जीवन मनुष्य को है, उसमें न दिखता कहीं भी व्यवधान है। अब तक किंतु नहीं मानव है देख सका, श्रृंग चढ़ जीवन की समता उभरता। प्रत्येक मनुष्य का मनुष्य में न दृढ़ अभी, एक दूसरे से अभी मानव है डरता। और है रहा सदैव संकित मनुष्य यह,
एक दूसरे में प्रोह द्वेष विष भरता, किंतु अब तक की मनुष्य बढ़ता ही गया, एक दूसरे से सदा लड़ता झगड़ता। कोटि नर वीर मुनि मानव के जीवन का, रहे खोते ही शिव रूप आयु भर है। खोजते इसे ही सिंधु मथित हुआ है, और छोड़ गए व्योम में अनेक ज्ञान सर हैं। खोजते इसे ही पाप पंख में मनुष्य गिरे, खोजते इसे ही बलिदान हुए नर हैं। खोजते इसे ही मानवों ने विराग लिया, खोजते इसे किए द्वसंक समर हैं। खोजना इसे हो तो जलाओ शुभ्र ज्ञान दीप, आगे बढ़ो वीर कुरुक्षेत्र के शमशान से। राग में विरागी राजदंड धर योगी बनो, नर को दिखाओ पंथ त्याग बलिदान से। दलित मनुष्य में मनुष्यता के भाव भरो, द्रव की द्रग्नि करो दूर बलवान से। हिमसित भावना में आग अनुभूति की दो, छीन लो हलाहल उग्र अभियान से। रण रोकना है तो उखाड़ विषदंत फेंको, वक व्यग्र भीति से मही को मुक्त कर दो, अथवा अजा के छागलों को भी बनाओ व्याग्र, दांतों के कराल कालकूट विष भर दो। वट की विशालता के नीचे जो अनेक वृक्ष ठिठुर रहे हैं, उन्हें फैलने का वर दो। रस सोखता है जो मही का भीमकाय वृक्ष, उसकी शिराएं तोड़ो डालियां कतर दो। धर्मराज ये भूमि किसी की नहीं कृत है दासी, है जन्मना समान परस्पर इसके सभी निवासी। है सबको अधिकार भृति का, पोषक रस पीने का, विविध अभावों से असंख्य हो कर जग में जीने का। इस भुज इस प्रज्ञा के सम्मुख कौन ठहर सकता है, कौन विभव है जो कि पुरुष को दुर्लभ रह सकता है। इतना कुछ है बड़ा विभव का, उस प्रकृति के भीतर निज इच्छित सुख भोग सहज ही पा सकते हैं नारी नर। आज आपके सामने प्रस्तुत है ओजस्वी कविताओं का दूसरा भाग। इसमें पहली कविता है, जब मिलेगी रोशनी तुझसे मिलेगी। इस सदन में मैं अकेला ही दिया हूं, मत बुझाओ। जब मिलेगी रोशनी मुझसे मिलेगी, जब मिलेगी रोशनी मुझसे मिलेगी। पांव तो मेरे थकने छील डाले, अब विचारों के सहारे चल रहा हूं। आंसुओं से जन्म दे देकर हंसी को एक मंदिर के दिए सा जल रहा हूं। मैं जहां दर दूं कदम वह राजपथ है, मत मिटाओ बुझाओ मत मिटाओ। इस सदन में मैं अकेला ही दिया हूं, जब मिलेगी रोशनी मुझसे मिलेगी। पांव मेरे देखकर दुनिया चलेगी, बेबसी मेरे अधर इतने न खोलो, जो कि अपना मोल बतलाता फिरूं मैं। इस कदर नफरत न बरसाओ नयन से, प्यार को हर गांव दफनाता फिरूं मैं। एक अंगारा गरम मैं ही बचा हूं, मत बुझाओ। इस सदन में मैं ही अकेला ही दिया हूं, जब मिलेगी रोशनी मुझसे मिलेगी। जी रहे हो किस काल का नाम लेकर, कुछ पता भी है कि वह कैसे बची है। सभ्यता की इस अटारी पर खड़े हो, वह हमें बदनाम लोगों ने रची है। मैं बहारों का अकेला वंशधर हूं, मत सुखाओ मत बुझाओ। इस सदन में मैं ही अकेला ही दिया हूं, जब मिलेगी रोशनी मुझसे मिलेगी। मैं खेलूंगा तब नई बगियां खिलेंगी, सामने सबके मुखों पर रात मल दी। मैं जला हूं तो सुबह लाकर बुझूंगा, जिंदगी सारी गुनाहों में बिताकर जब मरूंगा देवता बनकर पूजूंगा। आंसुओं को देकर मेरी हंसी तुम मत उड़ाओ, मत बुझाओ। इस सदन में मैं अकेला ही दिया हूं, जब मिलेगी रोशनी मुझसे मिलेगी। मैं न रोऊं तो सिला कैसे गलेगी, इस सदन में मैं ही अकेला दिया हूं, मत उड़ाओ। जब मिलेगी रोशनी मुझसे ही मिलेगी। अगली कविता है, हम भारत के वीर सिपाही। हम भारत के वीर सिपाही जन्मभूमि की शान है, देश जाति पर मर मिटने वालों की हम संतान हैं। उत्तर में ये खड़ा हिमालय जिसके सर पर ताज है, दक्षिण का सागर जिसके पग छूने को मोहताज है। पूरब में बंगाल जहां गीतों के खिलते फूल हैं, पश्चिम में पंजाब की जिसमें
5 सुरों की साज है। कश्मीर वैभव जिसका वह भारतवर्ष महान है। हम भारत के वीर सिपाही जन्मभूमि की शान है। देश जाति पर मर मिटने वालों की हम संतान हैं। ये वह पावन देश की जिसमें जन्म लिया बलराम ने, आदर्शों का पाठ पढ़ाया राघव राजा राम ने, जिसे खून से सींचा अपने चंद्रगुप्त बलधाम ने, जिसने ज्ञान अहिंसा पाया चीन मलाया श्याम ने, महावीर गौतम के उपदेशों का तना वितान है। हम भारत के वीर सिपाही जन्मभूमि की शान है। देश जाति पर मर मिटने वालों की हम संतान है। इस मिट्टी में गूंज रही है गौरव की गाथावली। इस धरती पर इतिहासों की अमर दीपिका है जली। ये वह धरती जिस पर देवों का भी मन ललचाया गया। ये वह प्यार देश की जिसके सम्मुख जग शर्मा गया। वीरों ने इसकी पूजा की दे देकर बलिदान है। हम भारत के वीर सिपाही जन्मभूमि की शान है। गांधी के आदर्श हमारे सपनों का आधार है। वीर जवाहर की आशा के हम सपने साकार हैं। आजादी की क्यारी के हम रिंग बिरंगे फूल हैं। वरदानों से भरी नदी के हम लहराते फूल हैं। सुख से जियो और जीने दो यही हमारा गान है। हम भारत के वीर सिपाही जन्मभूमि की शान है। हम भारत के वीर सिपाही जन्मभूमि की शान है। अगली कविता है मेरे वतन के लिए। मेरे वतन तेरे लिए मेरे वतन, निकल पड़े हैं नौजवान सरों से बांध कर कफन। जो उन वादियों से है जो रब्त कोहसार से, हर एक राह गुजर तेरी ये चूमते हैं प्यार से। गुलों का खैर जिक्र क्या अजीज मेरे खार हैं, गरज के जर्रे जर्रे पर ये नौजवान निशान है। तेरे हर एक इशारे पर फिदा है इनको तन। मेरे वतन तेरे लिए मेरे वतन। हजार टूटे बिजलियां हजार आए आंधिया, कदम बढ़ाए जाएंगे तेरी जमी के पास बा। ये चल रहे हैं शान से हथेलियों पे लेके सर। मजाल क्या है मौत की मिलाए इनसे जो नजर। इन्हीं में अकबरों हमीद, इन्हीं में भीम लक्ष्मण। मेरे वतन तेरे लिए मेरे वतन। है खेल इन्हें महाजे जंग, है दुश्मनों का अज़्म दंग। ये सब सिकन जिधर बढ़े जमा दिया है अपना रंग। जिधर बढ़े इन्हें दिया चट्टानों ने भी रास्ता। हवाए तेजो तुंद से न रुक सका ये काफिला। कदम कदम ये नज़्मे नो, नसप नसप नई लगन। मेरे वतन तेरे लिए मेरे वतन, निकल पड़े हैं नौजवान सरों से बांध कर कफन। इन्हें है पास फर्ज का है लाज इन्हें उसूलों की। वतन पे हर्फ आए तो है खार सेज फूलों की। है फख इन पे माओं की, है नाज इन पे देश को। ये छोड़ते हैं हर खुशी, ये त्यागते हैं ऐश को। पुकारती है जब इन्हें कहीं से मादरे वतन। मेरे वतन तेरे लिए मेरे वतन, निकल पड़े हैं नौजवान सरों से बांध कर कफन, सरों से बांध कर कफन। अगली कविता है मेरे हिमालय के पास बानो। मेरे हिमालय के पास बानो, मेरे गुलिस्ता के बाग बानो। उठो की सदियों की नींद तजकर तुम्हें वतन फिर पुकारता है। लिखो बहारों के नाम खत वह कि फूल बन जाए खार सारे। वे रोशनी की लगाओ कल में जमी पे उगने लगे सितारे। बदल दो पिछले हिसाब ऐसे, उलट दो गम के नकाब ऐसे कि जैसे कोई कली का घूंघट सुबह को भंवरा उघारता है। उठो की सदियों की नींद तजकर तुम्हें फिर वतन पुकारता है। गरीबी जो बन के रोज ईंधन उदास चूल्हों में जल रही है, वह जो पसीने की बूंद गिरकर
जमी का नक्शा बदल रही है। तुम उसके माथे मुकुट सजा दो, मुकुट सजा कर दुल्हन बना दो। जो आंसुओं को उबारता है वह जिंदगी को संवारता है। मेरे हिमालय के पास बानो, मेरे गुलिस्ता के बाग बानो, उठो की सदियों की नींद तजकर तुम्हें वतन फिर पुकारता है जोरो जुल्मत का दौर ऐसा, माना है फूलों को मुस्कुराना। इधर मजहब का जेल खाना, उधर तोपों का कारखाना। मिटा दो फिरका प्रस्ती जग से, ढहा दो नफरत की हर हवेली। कि एक 16 धद के सारे मक्का की सूरत बिगाड़ता है। मेरे हिमालय के पास बानो, मेरे गुलिस्ता के बाग बानो, उठो की सदियों की नींद तजकर तुम्हें वतन फिर पुकारता है। बहे न आदम का खून फिर से, न भूख दुनिया की उम्र खाए। करीब मंदिर के आए मस्जिद, न फिर कोई घर को बांट खाए। नहीं ये सोने का वक्त भाई, नहीं झगड़ने की ये घड़ी है। वही देखो केसर की क्यारियों को गंवार पतझर उजाड़ता है। मेरे हिमालय के पास बानो, मेरे गुलिस्तां के बाग बानो, उठो की सदियों की नींद तजकर तुम्हें वतन फिर पुकारता है, तुम्हें वतन फिर पुकारता है। अगली कविता है मांझी। बादल भी गरजते हैं मांझी, बिजली भी चमकती है मांझी। दाएं बाएं सन्नाटा है और रात अंधेरी है मांझी। बुझता है मन का दिया मांझी, हाँ कश्ती तेज चला मांझी। मंजर पे उदासी छाई है, आकाश का चेहरा उतरा है। नदी की लहरें कहती है तूफान फिर आने वाला है। तेवर बदले हैं फजा मांझी, हाँ कश्ती तेज चला मांझी। चल वक्त की लहरों से आगे, पहुंचा दे जमाने से पहले। उस पार पहुंचना है हमको तूफान के आने से पहले। है तेज बहुत धारा मांझी, हाँ कश्ती तेज चला मांझी। बेकल है हवाओं में कश्ती, सर्कस झोंकों का क्या कहिए। बाहर तूफा अंदर तूफा, मन की लहरों का क्या कहिए। हर लहर है एक दरिया मांझी, हाँ कश्ती तेज चला मांझी। उस पार हमें ले चल मांझी, फितरत को जहां आजादी है। कहते हैं जिसे रूहों का वतन, रूहों की जहां आबादी है। रहती है जहां राधा मांझी, हाँ कश्ती तेज चला मांझी, हाँ कश्ती तेज चला मांझी। अगली कविता है पूर्वजों की कीर्ति। उन पूर्वजों की कीर्ति का वर्णन अतीव अपार है। गाते नहीं उनके हमें गुण गा रहा संसार है। वे धर्म पर करते निछावर, तृण समान शरीर थे। उनसे वही गंभीर थे, वह वीर थे, ध्रुव धीर थे। उनके अलौकिक दर्शनों से दूर होता पाप था। अति पुण्य मिलता था तथा मिटता हृदय का ताप था। उपदेश उनके शांति कारक थे, निवारक शोक के। सब लोग उनका भक्त था, वे थे हितैषी लोक के। लखते न अग की ओर थे वे, अग न लगता था उन्हें। वे धर्म को सकते थे सदा, धर्म सकता था उन्हें। वे कर्म से ही कर्म का थे नशा करना जानते। करते वही थे वे जिसे कर्तव्य थे वे मानते। वे सजग रहते थे सदा, दुख पूर्ण तृष्णा भ्रांति से। जीवन बिताते थे सदा संतोष पूर्वक शांति से। इस लोक में उस लोक से वे अल्प सुख पाते न थे। हंसते हुए आते न थे, रोते हुए जाते न थे। जिनकी अपूर्व सुगंधि से इंद्रिय मधुपगण थे हिले। सद्भाव सरसिज पर जहां पर नित्य रहते थे खिले। लहरें उठाने में जहां व्यवहार मारुत लग्न था। उन्मत्त आत्मा हंस उनके मानसों में मग्न था। वे इस नियमों की कभी अवहेलना करते न थे। सन्मार्ग में चलते हुए विघ्न से डरते न थे। अपने लिए वे दूसरों का हित कभी हरते न थे। चिंतापूर्ण अशांति पूर्वक वे कभी मरते न थे। वे मोह बंधन मुक्त थे, स्वच्छंद थे, स्वाधीन थे। संपूर्ण सुख संयुक्त थे, वे शांति शिखरासीन थे। मन से वचन से
कर्म से वे प्रभु भजन में लीन थे। विख्यात ब्रह्मानंदन के वे मनोहर मीन थे। उनके चतुर्दिक कौपटिक को वह असंभव नापना कि दूर देशों में उन्हें उपनिवेश स्थापना। पहुंचे जहां वे अज्ञात का द्वार जानो रुक गया। वे झुक गए जिस ओर वो संसार मानो झुक गया। वर्ण उन्होंने जिस विषय का किया पूरा किया। मानो प्रकृति ने ही स्वयं साहित्य उनका रच दिया। चाहे समय की गति कभी अनुकूल उनके ही नहीं है, किंतु निश्चल एक से सिद्धांत उनके सब दिया। वे मेदिनी तल में सुकृत के बीच बोलते थे सदा, पर दुख देख दयालुता से द्रवित होते थे सदा। वे सत्व गुण शुभ्रांशु से तम ताप खोते थे सदा। निश्चिंत विघ्न विहीन सुख की नींद सोते थे सदा। वे आर्य ही थे जो कभी अपने लिए जीते न थे। वे स्वार्थ रत को मोह की मदिरा कभी पीते थे। संसार से उपकार हित जब जन्म लेते थे सभी, निश्चित होकर किस तरह वे बैठे सकते थे कभी। अगली कविता है जागरण वेला। हाँ है अभी भी जागने का वक्त, हम जागें कि अपनी दृष्टियों की दिशाओं पर रोशनी टांके। कसौटी पर लगन उत्साह है, साहस भी हमारा है। नए वरदान अपने ही करो से आज फिर मांगे। उठो वसुधा तुम्हें परिवार से जुड़ने बुलाती है। तमिश्रा से उजेरी राह पर मुड़ने बुलाती है कि तुम तो सभ्यता के संस्कृति के जन्मदाता हो। उठो तुमको त्वरा आकाश की उड़ने बुलाती है। अंधेरा रक्स संस्कृति का प्रतिक्षण गहन होता है। नपुंसक कोम से ही वे पराभव सहन होता है। पतन को मूक रहकर जो विवश हो देखते रहते कि उनका ही भविष्यतम इस भुवन में रहन होता है। यहाँ पर याचना में कुछ नहीं मिलता, यही क्रम है। सभी कुछ भाग्य से मिलता, हमारा ही नीरा भ्रम है। हमारे पूर्वजों को प्राप्त सुख समृद्धि वैभव था कि उनकी आस्था का पुल बाहों से बंधा श्रम है। पसीनों से धुली समृद्धि का सुख और ही होता कि श्रम से प्राप्त वैभव का उजाला और ही होता। नहीं बुझते कभी फिर दीप साधों के, कभी फिर भाग्य श्रम के, देवता का भी नहीं सोता। उठो ओ वक्त के सीने पे रखकर पांव बढ़ जाओ। भविष्यतम के लिए सौभाग्य की कुछ छांव गढ़ जाओ। तुम्हें युग पुरुष कहकर फिर सदा एक काल पूजेगा कि इसके शीश पर रख पांव तुम आकाश चढ़ जाओ। किसी का भी सगा होता नहीं काल, ये सच है कि ये निसंग निरपेक्ष है, अत से अनिर्वचन है। वही दिग्पाल भी अवतार भी है काल पुरुष भी, समय को दास करके जो रखे बस ये अटल सच है। उठो रे हाँ उठो, सोते हुए रे आर्य जन जागो। उठो इस वीर भोग्या धरित्री के प्राण धन जागो। रही है हाँ रही है प्रसन्ना नर पुंगों की ये, पृथु के वंशजो जागो। पर्णव के पुण्य मत जागो। उठो फिर दिशाओं को तुम नए वरदान कुछ दे दो। पसीनों की प्रथाओं के नए अभियान कुछ दे दो। उठो और साधना की सिद्धियां सौभाग्यशाली दो। प्रभा के पुण्य हाथों में नया संदान कुछ दे दो। कि तुम ही हो कि केवल तुम धरा को मान दे सकते। भागीरथ को उठो तुम सुरश्री का दान दे सकते। कि तुम ही पतगामिनी परिजनों की दृष्टियां देकर वसुपुत्र धरा को तुम नया सम्मान दे सकते। अगली कविता है आ वतन से प्यार कर। तू वतन की जिंदगी, वतन से तेरी जिंदगी। आ वतन से प्यार कर, आ वतन से प्यार कर। ये भेदभाव भूल जा, एकता में झूल जा। दुश्मन के लिए एक है, कह दे ये ललकार कर। आ वतन से प्यार कर, आ वतन से प्यार कर। गुटबंदियां बेकार हैं, बट गए तो हार है। एक हम वतन है एक, इसका तो इकरार कर। आ वतन से प्यार कर, आ वतन से प्यार कर। वतन ही ऐसी चीज है जो जा से भी अजीज है। गद्दार जो आए नजर, जीजा उसको मार कर। आ वतन से प्यार कर, आ वतन से प्यार कर। इस ऊंच नीच के तले
नफरत क्यों यूं बढ़ी चले, जो फूट का पैगाम कर, आ वतन से प्यार कर, आ वतन से प्यार कर। मजहब के दे झगड़े मिटा, भाषा के दे रगड़े हटा, ये मजहब की ये बोलियां इन हदों को पार कर, आ वतन से प्यार कर, आ वतन से प्यार कर। दुश्मन खड़ा है ताक में, मिला दे मिलके खाक में, मजबूर ये उठी सदा, कह रही तेरी जमी बारहा पुकार कर, आ वतन से प्यार कर, आ वतन से प्यार कर। अगली कविता है उड़ने को आकाश बहुत है। तुम क्यों दर्पण देख रहे हो, तुम्हें कौन सी आशंका है, दर्पण तो वो देखा करते जिनका रूप ढला करता है, दर्पण तो वो देखा करते जिनका रूप ढला करता है। अपना तो संताप एक है, जीवन का अनुताप एक है, दोनों पीड़ा की प्रतिमाएं, पुण्य एक है पाप एक है, पुण्य एक है पाप एक है। सागर को दो उफनी लहरें, तट छूने की आस एक है, जीवन से अनुराग एक है, मिटने का विश्वास एक है, मिटने का विश्वास एक है। सपने उनके टूटा करते, लूटने से वे घबराते हैं, जिनका अहम समय पाकर कंचन के हाथ तुला करता है, कंचन के हाथ तुला करता है। कुछ तो थक कर बैठ गए हैं, कुछ तकने की तैयारी में, कुछ के तन पर बंधन है, कुछ बंधन की लाचारी में, कुछ बंधन की लाचारी में। आता है वह भी उदास है, जाने वाला भी उदास है, खोता वह भी उदास है, पाने वाला भी उदास है, पाने वाला भी उदास है। सबकी अपनी अपनी चितवन, अपनी अपनी बात अलग है, कोई मन उजला रखता, कोई मन दगला करता है, कोई मन दगला करता है। जीवन की गठरी भारी है, मंजिल सबकी दूर बहुत है, सभी बोझ हल्का कर सकते, ममता से मजबूर बहुत है, ममता से मजबूर बहुत हैं। तुम निरखो मत, रूप तुम्हारा सावन वाली धूप नहीं है, पीर तुम्हारी परिभाषा में दुनिया के अनुरूप नहीं है, दुनिया के अनुरूप नहीं है। पाखो मत देखो उड़ जाओ, उड़ने को आकाश बहुत है, अपने अंतर का संयम ही आंखों की धुंधलाता है, आंखों को धुंधला करता है। अपने अंतर का संशय ही आंखों को धुंधला करता है, अपने अंतर का संशय ही आंखों को धुंधला करता है। पाखो मत देखो उड़ जाओ, उड़ने को आकाश बहुत है, उड़ने को आकाश बहुत है।